हाँ साथियों, ये भी हमारा एक लोकगीत आ रहा है ध्रुव शास्त्री के आवाज में टुंडला से, और हमारे जो ढोलक बजा रहे हैं राजीव भैया करेल से, जो चिमटा पे साथ दे रहे हैं सुमित भैया करेल से, और हमारी जो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं नीतीश भैया जी करेल से। कहाँ से का बेला थन करे सोई थन को आधी राती। कहाँ से को बेला थन करे